यासीर फ्रिज में ब्रेड पड़ा हुआ, इससे कुछ बना लो। अरे मम्मी बिल्कुल सही से याद दिलाया, चलो इसको खराब होने से पहले बना देते हैं। माय गॉड तेरी सेवा करेंगे, ओ मेरी बुलो रानी। माय गॉड बड़ी हिट रहेगी तेरी मेरी प्रेम कहानी। मम्मी चलो मिठाई मंगाए थे। हाँ फ्रिज में रखा हुआ है। माय गॉड दिल तोड़ के ना जा, ऐसे कैसे दे दूं दिल तुझको यार, बड़ा महंगा पड़ेगा ये मेरा प्यार, जरे जा जा। आजा आजा आजा